हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी को संतोष गुप्ता का जोहार। आज हम लोग देखेंगे लैपटॉप में अगर साउंड का इश्यू आता है, अच्छे से साउंड नहीं आ रहा है या फिर साउंड आ ही नहीं रहा है, तो उसको फिक्स कैसे करेंगे? तो उसको फिक्स करने के जो तरीके हैं, वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। उसको ध्यान से सेम उसी तरह से फॉलो कीजिएगा। आपका आपके साउंड्स का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप आ जाइए, ये जो आपका स्पीकर का जो आइकन होता है यहाँ पे, आइकन होता है यहाँ पे आ जाइए, इस पे राइट क्लिक कीजिए। यहाँ पे आ जाइए आप साउंड सेटिंग्स, और साउंड सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे चेक कर लीजिए कि जो ये आपका आउटपुट है, ये जो आपका आउटपुट है, वो सही से सेलेक्ट है कि नहीं। अगर हेडफ़ोन है तो हेडफ़ोन, स्पीकर है तो स्पीकर पे सेलेक्ट है कि नहीं। ये हो गया पहला तरीका। दूसरा तरीका, फिर से यहाँ पे आइए, साउंड्स वाले आइकन्स पे जो आपके टास्क बार में राइट हैंड साइड पे है। राइट क्लिक कीजिए, ओपन वॉल्यूम मिक्सर पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे जो है आप चेक कर लीजिए कि यहाँ पे जो है वॉल्यूम जो है आपका है सही से, ऐसा नहीं कि यहाँ पे म्यूट है आपका, इसकी वजह से भी साउंड्स नहीं आते हैं। फिर उसके बाद आप चेक कर सकते हैं, डिवाइस मैनेजर यहाँ पे सर्च कर लीजिए, सर्च बॉक्स में आके डिवाइस मैनेजर्स, डिवाइस मैनेजर्स को ओपन कर लीजिए। डिवाइस मैनेजर्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे में, नीचे से चौथे नंबर पे आपको मिलेगा साउंड्स, वीडियो एंड गेम कंट्रोलर। ये देखिए, साउंड्स, वीडियो एंड गेम कंट्रोलर्स, ये आ गया। इसको जब एक्सपेंड कीजिएगा, तो यहाँ पे आपका ये टेक्नोलॉजी यूएसबी जो भी दिख रहा है, और रेलटेक्स ऑडियो जो दिख रहा है, तो यहाँ पे इस पे राइट क्लिक करके आप इसको ड्राइवर्स को अपडेट कर सकते हैं। तो ड्राइवर्स को अपडेट करने के बाद भी जो है आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। कभी बहुत सारे टाइम्स आपके ड्राइवर्स जो है आउटडेटेड आउटडेटेड हो जाते हैं। इसकी वजह से ये इशू आता है। ये दोनों ड्राइवर्स को आप अपडेट कर दीजिए, और फिर उसके बाद सिस्टम को रीस्टार्ट कर लीजिए। और रीस्टार्ट करने के बाद फिर से एक बार चेक कीजिए कि आपका स्पीकर आपका काम कर रहा है कि नहीं, आपके साउंड्स अच्छे से आ रहे हैं कि नहीं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया हो। अगर आपका प्रॉब्लम अभी सॉल्व नहीं हुआ तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिए, मैं उसका रिज़ॉल्यूशन आपको देने की कोशिश करूँगा। चलिए वीडियो को ख़त्म करते हैं, धन्यवाद। अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। थैंक यू।